और काम वाम कैसे चल रहा है? बढ़िया भाई। यार हमारा तो बिल्कुल बंद पड़ा काम। हाँ यार अब्दुल्ला, हम तो इससे घर से परेशान है आदिल के से। जब भी इसके घर के बाहर को निकला, इसके हंसने की इतनी आवाज आवे है, मुझे टेंशन में नींद तक नहीं आती कहीं इसकी तरक्की ना होगी हो। तो मुझे भी ऐसा लग रहा है यार, कभी इसकी तरक्की होगी थी क्या? चॉइस है किसी दिन पकड़ूंगा। 2 hours later. देखो बेटा आदिल, अब पूछेंगे इससे। यार आदिल एक बात बता, तेरे घर के आगे से जब भी निकले यार हंसने की आवाज आती रहे, क्या बात है भाई? अब पैसा वैसा सही कमा रही थी को। अरे अब्दुल्ला ऐसी कोई बात ना है, मेरा काम करने को जी ना करता है तो भैया ऐसा है, मेरी बहू मेरा चप्पल फेंक के मारे है, अगर लग जा तो वो हंसे है, ना लगती तो मैं हंसू भैया। इसी वजह से हमारी राजी खुशी जिंदगी कट रही। अब हम तो नहीं सोच रहे कि तरक्की होगी, तो हमसे भी बेकार हो मैं। अब नींद चैन से आएगी। अब आराम से बोल लेगा।